ଆଇସେଷ୍ଟ ଇଫ୍ରେ ମୁଁ ପ୍ରଭାତ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଗୋଟେ ମ୍ୟାଥ୍ର ଗୋଟେ ମଡ଼େଲ ପେପରକୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା, ଯେଉଁଥିରେ କି ପୁରା ଏକ୍ଜାମ୍ ଓରିଏଣ୍ଟେଡ଼ କୋଶ୍ଚିନ୍ ରହିବ। ଆପଣଙ୍କର ଅପକମିଂ ଏକ୍ଜାମ୍ ଯେଉଁ ରହିଲା, ଓ3 ଆର୍ଆଇ ଏଆର୍ଆଇ ଓମିନ୍ ଏସ୍ଏଫ୍ଏସ୍ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ସୁପରଭାଇଜର, ଏଥିରେ ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ଜାମ୍ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, ତା'ର ମ୍ୟାଥ୍ର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଟର୍ନ ଟାଇପ୍ର ମୁଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପ୍ରିପେୟାର କରୁଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ। ଆଇ ହୋପ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଏସବୁ ସିରିଜ୍ ପସନ୍ଦ ଆସିବ। 20 କୋଶ୍ଚିନ୍ରୁ ଆପଣମାନେ କେତୋଟି କୋଶ୍ଚିନ୍ ବାସ୍ତବରେ ଠିକ୍ କରିପାରୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ଟିକେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଜଣାଇବେ, କାରଣ ମୋତେ ଦେଖିଲେ ଲାଗିବ କି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏତିକି ପିଲା ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଏତିକି ପିଲା ଏତିକି ମାର୍କ ରଖୁଛନ୍ତି ମଧ୍ୟ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ମୋର ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର 17 ଆପଣ ସ୍କୋର କରୁଛନ୍ତି, ତ ଏଇଟା ଜାଣନ୍ତୁ କି ଆପଣଙ୍କର ମ୍ୟାଥ୍ରେ ବହୁତ ଭଲ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅଛି ଏବଂ ମ୍ୟାଥ୍ରେ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଭଲ ସ୍କୋର ମଧ୍ୟ କରିକି ଆସିବେ। ତ ଆର PDF ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ସେୟାର କରିବି। ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ନାଁ ରହୁଛି ICSTS, ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଏହା ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ତ ଲିଙ୍କ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରି ଆପଣମାନେ ଜଏନ୍ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରିବେ। ତ ଡେରି ନ କରି ଚାଲନ୍ତୁ ଆଜିର ଫାର୍ଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖିବା। ଇଫ୍ ଏ ଏକ୍ସିଡ୍ ବି ବାଇ 40% ଆଣ୍ଡ ବି ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ସି ବାଇ 20%, ଦେନ୍ ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 10। ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଲାଗିବ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଆକ୍ଚୁଆଲି ହେଉଛି ରେସିଓ ପ୍ରପୋର୍ସନ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍। ଛୋଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଧେ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଆଉ ରେସିଓକୁ ମିଶେଇକି ଦେଇଛି ଦେଇଛି କି ଏ ବି ଠାରୁ 40% ଅଧିକା ଏବଂ ବି ସି ଠାରୁ 20% କମ୍, ତାହେଲେ ଏ ଆଉ ସିର ରେସିଓ କେତେ ହେବ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଦୁଇଟା ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଇଛି, ସେ ଦୁଇଟା ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟରୁ ମୁଁ ଏ ବିର ରେସିଓ ବାହାର କରିବି, ବି ସିର ରେସିଓ ବାହାର କରିବି, କିଛି ଅସୁବିଧା ହେବ କି? ଏ ଏକ୍ସିଡ୍ ବି ବାଇ 40%, ଯଦି ବି ହେଲା ଆପଣଙ୍କର 100, ତାହେଲେ ଏ କେତେ ହେବ ଏ ଜାଗାରେ କୁହନ୍ତୁ, 140। ତାହେଲେ ଏ ଆଉ ବିର ରେସିଓ କେତେ ହେବ? 140/100, ଆକୁ ଯଦି ମୁଁ ସିମ୍ପ୍ଲିଫାଏ କରିବି ମୋର ଆନ୍ସର କେତେ ହେବ? 7/5। ତାହେଲେ ଏ ଆଉ ବିର ରେସିଓ କେତେ ହେଇଗଲା? ଏ ଆଉ ବିର ରେସିଓ ହେଇଗଲା 7/5। ନେକ୍ସଟ ଦେଇଛି, ନେକ୍ସଟ କଣ୍ଡିସନକୁ ଆସିବା, ବି ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ସି ବାଇ 20%। ଧରନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ସି ହେଉଛି 100, ତାହେଲେ ବି କେତେ ହେବ ମୋର? ତା ଦେହରେ 20% କମ୍, ତା ମାନେ 80 ହେବ। ବି ବାଇ ସିର ରେସିଓ କେତେ ହେବ? 80/100, ଆକୁ ସିମ୍ପ୍ଲିଫାଏ କଲେ ଆପଣଙ୍କର କେତେ ହେବ ଆନ୍ସର? 4/5। ତାହେଲେ ବି ବାଇ ସିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେଲା ଏ ଜାଗାରେ କୁହନ୍ତୁ? 4/5। ଏ ଜାଗାରେ ବିର ମୂଲ୍ୟ 5, ଏ ଜାଗାରେ ବିର ମୂଲ୍ୟ 4। ତ ବିର ମୂଲ୍ୟକୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ କରିବାକୁ ହେଲେ ଏ ଦୁଇଟାକୁ ଭ୍ୟାଲୁକୁ ମୁଁ ଇଣ୍ଟରଚେଞ୍ଜ କରି ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବି। ତ ଏ କଣ୍ଡିସନରେ ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି, ବିର ମୂଲ୍ୟ ଯେଉଁ 5 ଦେଇ ତାକୁ ଉପରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲି ଏବଂ ସେଇ 5କୁ ତଳେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲି। ଏ ଜାଗାରେ ବିର ମୂଲ୍ୟ 4 ଦେଇଛି, ତ 4କୁ ମୁଁ ଉପରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲି ଏବଂ 4କୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ତଳେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲି। ତ ଏ ଜାଗାରେ ଏ ଆଉ ବିର ରେସିଓ କେତେ ହେଇଗଲା? 28/20, ଏବଂ ବି ବାଇ ସିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେଲା? 20/25। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଠି ଏର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେଇଗଲା ମୋତେ? 28, ବିର ମୂଲ୍ୟ ହେଇଗଲା 20, ସିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେଇଗଲା? 25। କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଲା କ'ଣ ମୋତେ, ନା ଏ ଅନୁପାତ ସିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେବ? ଏ ଅନୁପାତ ସିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେବ? 28/25। ଅପସନ୍ ଏ ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍। ପ୍ରାଇସ୍ ଅଫ୍ ସୁଗାର ରାଇଜ୍ ବାଇ 20%, ବାଇ ହାଉ ମଚ୍ ପରସେଣ୍ଟ ସୁଡ୍ ବି ଦ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୁଗାର ବି ରିଡ୍ୟୁସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର୍ ଡଜ୍ ନଟ୍ ଚେଞ୍ଜ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖନ୍ତୁ କି ସୁଗାର ପ୍ରାଇସ୍ କ'ଣ ହେଇଛି, ରାଇଜ୍ ହେଇଛି 20%। ଏ ଜାଗାରେ ମୁଁ ପ୍ରାଇସ୍ ଲେଖୁଛି, ନେକ୍ସଟ ଲେଖୁଛି ମୁଁ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ ଲେଖୁଛି, ହେଲା। ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରାଇସ୍ ଆମେ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ ଲେଖୁଛି, ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଆମେ କେମିତି ବାହାର କରିବା? ପ୍ରାଇସ୍ ଇନ୍ଟୁ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ କରିକି ହିଁ କରିବା। ତ ଏ ଜାଗାରେ ପ୍ରାଇସ୍ ଦେଇଛି ଇନକ୍ରିଜ୍ ହେଇଛି କେତେ ପରସେଣ୍ଟ? 20%। ତାହେଲେ ଇନିସିଆଲି ପ୍ରାଇସ୍ କେତେ ଥିଲା ଧରି ନିଅନ୍ତୁ 100, ବର୍ତ୍ତମାନ 20% ପ୍ରାଇସ୍ ଇନକ୍ରିଜ୍ ହେଇ କେତେ ହେଲା ଆପଣଙ୍କୁ 120। ତ ଏମାନଙ୍କର ରେସିଓ କଲେ କେତେ ହେଇଯାଉଛି ଆପଣ ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ? ରେସିଓ କଲେ 5:6। ତାମାନେ ଇନିସିଆଲି ସୁଗାର ପ୍ରାଇସ୍ ଥିଲା 5 ଆଣ୍ଡ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଗାର ପ୍ରାଇସ୍ ହେଇଛି 6। ଯଦି ମୋତେ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚରକୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ କରିବାର ଅଛି, ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚରକୁ ଚେଞ୍ଜ ନ କରିବାର ଅଛି, ତାହେଲେ ପ୍ରାଇସ୍ର ମୂଲ୍ୟ ଯାହା ରହିବ ରେସିଓରେ ତାର ରିଭର୍ସ ରହିବ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ ରେସିଓ, ଯଦି ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚରକୁ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ରଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରାଇସ୍ର ରେସିଓ ହେଲା କେତେ? 5:6, ତାହେଲେ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ ରେସିଓ କେତେ ହେବା ଦରକାର? 6:5, ଯାହାଫଳରେ କି ମୋର ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର କିଛି ବି ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେବ ନାହିଁ। ବୁଝିପାରିଲେ କଥା? ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଇଟା ରିଭର୍ସ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅଛି। ଇନିସିଆଲି କନ୍ଜପ୍ସନ୍ କେତେ ହେଉଥିଲା? 6, ବର୍ତ୍ତମାନ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ କେତେ ହେଉଛି? 5। ତାହେଲେ ଯେ କନ୍ଜପ୍ସନ୍ କେତେ କମିଲା? 1 କମିଲା। 1 ଯେ କାହା ଉପରେ କମିଛି? 6/1 କମିଛି। ତାହେଲେ କେତେ ଶତକଡ଼ା କମିଲା? 1/6×100, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 16.66। ଅପସନ୍ ସି ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଦେନ୍ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଇନ୍ ଏ କ୍ଲାସ୍ 70% ଅଫ୍ ଦ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆର୍ ଗାର୍ଲ, ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ବଏଜ୍ ଆର୍ 510,
देन द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इन द क्लास। देखो जदि गोटे क्लास रे 70% आप गर्ल्स रे तो मैंने 30% आप कौन रे बॉयज रे तो ये 30% मूल्य होगी कैसे आप 510। जी 30% मूल्य है 510 टोटल बॉय टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट मैंने 100% मूल्य के 510 बाय 30 × 100 गोटे सुन कटिला तीन काटिले 17 17 इंटु 100 1700 ऑप्शन बी हिज योर राइट आंसर। तापर देख नेक्स्ट क्वेश्चन एटा होची आपण कर डिस्काउंट ऊपर रहिला जो आपण कर प्रॉफिट लॉस ए डिस्काउंट ऑफ 15% ऑन एन आर्टिकल इज द सेम एज द डिस्काउंट ऑफ द 20% ऑफ अ सेकंड आर्टिकल देन द कॉस्ट ऑफ द टू आर्टिकल कैन बी डैश एट कैन बी नो ओके कैन बी डैश दिस ओके देखिए देखो मुझे कमी करी मोर एक्चुअली मनी कर गोटे आर्टिकल प्राइस हूँ एक्स टका आर 15% मूल्य जहाँ हम आउ गोटे प्राइस मूल्य हूँ वाई आर 20% मूल्य सही हम बुझीपाले मो कथा ए डिस्काउंट ऑन 15% ऑफ एन आर्टिकल वन आर्टिकल ये वन आर्टिकल मूल्य हूँ एक्स टाँचा अच्छी तो एक्स रिफ्टन जिते हम वाई रोड़े परसेंट सामान तो ये मुझे एक्स आउ वाई रेसीो बाहर करके हम एक्स आउ वाई रेसीो के मतलब कहतु 20/15 आपंकर कमी एपटे 15 गुणा होपटू गले हरा हो वाई गुणा होपट गले हरा हो एक्स वाई रेसीो वास्तव में कैसे ना 4/3 तो ये जगह जो प्राइस देखे देखो तो कौ प्राइस टी आप 4:3 रही है ये आप 4:3 अच्छी ना ये आप 4:3 अच्छी कि यहाँ भी 4 ये आपंकर 20 काटिले 3 20 काटिले 2 यहाँ 3:2 अच्छे ये आप 2:1 अच्छे यही आप 4:3 अच्छे तो ऑप्शन डी हिज यार राइट आंसर ऑप्शन डी हिज यार राइट आंसर। देखा नेक्स्ट क्वेश्चन राम एंड हरी कैन टुगेदर फिनिश ए पीस ऑफ वर्क इन 15 डेज राम वर्क ट्वाइस एज फास्ट एज हरी तो हरीर एफिशिएंसी जदि है वन हरीर एफिशिएंसी कथा कौच कार्यदक्षता कथा कौच वन रामर कार्यदक्षता के रामर कार्यदक्षता हूँ दुई ताले जिते दुई जन जाक मिसी जा गोटे दिन में एफिशिएंसी के दुई एक तीन टोटल कार्य है कते दिन 15 दिन दिन को तीन काम कले 15 दिन केम करेंगे 45 काम तेल ये हूँ मोर कौन टोटाल वर्क डन टोटाल वर्क डन हूँ मोर के 45 बुझेगा मुझे कौन कहली मोर टोटाल वर्क डन हूँ 45 देन हरी हरीर एफिशिएंस हूँ एक तो 45 काम सारे केते दिन लगे 45 बाय 1 दैट इज 45 दिन ऑप्शन ए हिज योर राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 37.5% ऑफ 400 प्लस 162 इक्वल टू डैश देखो ये जो देखिए आप 37.5 आपण परसेंट कन्वर्सेसन जानते आपको आराम से करें 37.5 को जो आप परसेंट कन्वर्ट करें तार मूल्य के मत आगे ये जो देखिए 37.5 आपको मुझे लिखिपारि 75/2 परसेंटेज आपको मुझे लिखिपारि 75/200 25 काटिले 3 25 काटिले 8 तले आर मूल्य हूँ केन/8 यहाँ मन रखुदू मुझे डायरेक्ट चाहिए कि 75.5% 37.5% को लिखिपारि 3/8 आप पचे क्वेश्चन करेंगे कि केमी देला तो मैंने ये रहा कि 37.5% मूल्य हूँ 3/8 यहाँ को जो परसेंट को फ्राक्शन में कर मूल्य हूँ ये तो बर्तमान मुझे आराम से सल्यूशन करें तो 3/8 अफ 400 प्लस 162 8 काटतु 8 काटे 50 हम 50 3 150 150 प्लस 162 कैसे आप 312 तो 312 ऑप्शन बी हिज योर राइट आंसर। देन देखा कि आपंकर नेक्स्ट क्वेश्चन द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ बॉयज टू द गर्ल्स इन द क्लास इज 3:1 तो गोटे आप देला कि स्कूल रे आपंकर बॉयज और गर्ल्स रेशियो आपको दे दीजिए कहते 3:1 द डिफरेंस बिटवीन द नंबर ऑफ बॉयज एंड गर्ल इन द क्लास इज 54 तो एवं बॉय और गर्ल रो क्लास रो डिफरेंस होची कते सेमानकर डिफरेंस होची अपनकर 44 फाइंड द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इन द क्लास बहुत बढ़िया क्वेश्चन एक्चुअली क्वेश्चन है किसी ने बॉयज होचंती अपनकर कते 3 यूनिट गर्ल्स होचंती अपनकर कते गर्ल्स होचंती कते अपनकर 1 यूनिट तो बॉयज एंड गर्ल्स रो डिफरेंस कते हला 2 यूनिट
तो अकॉर्डिंग क्वेश्चन देखिए आप टू यूनिट मूल्य हूँ 44 तेल बयज एंड गर्ल मिसिकी के फोर यूनिट जदि टू यूनिट मूल्य है 44 तेल फोर यूनिट मूल्य के 88 जोटा कि ऑप्शन ए हो राइट आंसर। तापर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ए 180 मीटर लॉन्ग ट्रेन क्रॉस ए पोल इन 99 सेकेंड इफ द स्पीड ऑफ द ट्रेन इंक्रीज बाय 10 मीटर पर सेकेंड व्हाट इज द टाइम टेकन बाय द ट्रेन क्रॉस द सेम पोल। देखो ए जगह देला कि गोटे हूँ आप ट्रेन रो जो रहिला कि लेंथ हूँ कैसे 180 से कौन कर गोटे पोल को 9 सेकेंड रे अतिक्रांत करुचे तले यार स्पीड केते हे जीवो डिस्टेंस बाय टाइम दैट इज केते ला अपन को 20 मीटर पर सेकेंड देन कौन गला कि यार स्पीड ता अपन को इंक्रीज हे जाई 10 मीटर पर सेकेंड तले न्यू स्पीड केते हे जीवो न्यू स्पीड केते हे जीवो 20 मीटर पर सेकेंड प्लस 10 मीटर पर सेकेंड आंसर केते ला ना 30 मीटर पर सेकेंड। तो जदि गोटे ट्रेन रो स्पीड रहिला 30 मीटर पर सेकेंड ताले 180 मीटर लेंथ से केते समय रे अतिक्रांत करिवो ना 6 सेकेंड रे अतिक्रांत करि तो ऑप्शन सी हे जो है राइट आंसर। आ गोटे देखंथु जति आपन माने पूरा मैथ रे करिक माने प्रैक्टिस करि पूरा एक्सपर्ट हे जेथु ना ए जगह देखिबे कि 9 सेकेंड रे 10 सेकेंड बढी जे त माने अठरे जेमि तेले कम जीवो तो नियरेस्ट नंबर ता देखि के आपन माने काटि बि पारि अठरे ऑप्शन एलिमेंट करिक बि डायरेक्ट आंसर बाहर कर पारि। How many number are there from 35 to 289 including the both number which are divisible by either 5 or 17 to emiti ketra number achi je 5 aur 17 ubhay re divisible hochi to 5 divisible dekhantu e number ti apan kar 5 divisible la gote 37 5 re thela 7 mane mu divisible koribar rule apan kouche फास्ट देखु ए मानक मधे एमती केतोटी नंबर अच्छी जी कि 5 द्वारा डिविजिबल हम और ए मानक मधे एमती केतोटी नंबर अच्छी जी कि आप 17 द्वारा डिविजिबल रहा। तो फास्ट देखो 289 जी 17 डिवाइड करी मो आंसर आसो के 17 ता माने 1 रु 289 पर्यंत एमती केतना संख्या अच्छी 17 टा संख्या अच्छी जी कि 17 द्वारा डिविजिबल हम बुझिपाले मो कथा सेमती 289 को जो 5 डिवाइड करी तो मैं नियरेस्ट नंबर हम 285 डिवाइड कर आंसर के 525 535 तो मैंने 1 रु 289 पर्यंत मोर 57 टा एमती नंबर अच्छी जे कौन हो मानने 5 द्वारा डिविजिबल किंतु ये जगह गोटे टर्म एंड कंडीशन भी मोर अच्छे ये जो 35 पूर्व कतटा संख्या अच्छे ना एमती 6टा संख्या थी ताको 6टा संख्या फेड़ीदे मोर 51 टी संख्या आस ये ये जो 34 पर्व के संख्या अच्छे जे कि आप 17 द्वारा डिविजिबल हो दुईटे संख्या होती है 35 रु 289 भर के संख्या अच्छे कि 17 द्वारा डिविजिबल हो ना 15 टी तो मिसई देले के आप कहतु ना आप 66 कि 66 मोर राइट आंसर हो कि ना कारण आदर एमती किसी कमन थे जे कि आप उभय 5 और 17 द्वारा डिविजिबल हो तो 5 और 17 डिविजिबल रूल मुझे जानी कौन तो फास्ट से लस आगे जो हो 85 तेल 289 को फास्ट कौन कर 85 डिवाइड कर तो पाखापाखी जगह मोर के संख्या आसव एमती तीन टा संख्या आसव जी कि कौन हम ना उभय 5 और 17 द्वारा डिविजिबल हम तेल ये तीन टा संख्या कमन को फेड़ीदे आंसर मोर के 63 ऑप्शन डी हो रहा है राइट आंसर ऑप्शन डी हो रहा है राइट आंसर। देखा नेक्स्ट क्वेश्चन ए व्हील मेक्स 8000 रिवोल्यूशन कवरिंग ए डिस्टेंस ऑफ 40 किलोमीटर द डायमीटर ऑफ द व्हील इज दिस तर डायमीटर पचार छि ना कि रेडियस पचार छि तो डिस्टेंस होछि केते अपन कर 40 किलोमीटर 40 किलोमीटर जतला मु मीटर रे कन्वर्ट कर छि केते हो छि 40000 मीटर आउ से 800 राउंड दरकार ताको 40000 मीटर को 8000 राउंड दरकार त गुटे राउंड रे से केते डिस्टेंस कवर अप कर छि मते सेटा दरकार तो तीन टा शून कटिगला गोटे राउंड रे से 5 मीटर डिस्टेंस कवर कर कौन कहली गोटे राउंड रे से 5 मीटर डिस्टेंस कवर कर से चक ये चकटी कौन कर गोटे राउंड रे 5 मीटर डिस्टेंस कवर कर मैंने ये जो चकर यो जिन यो पोर्सन तार पेरीमिटर टाइ हूँ कौन से अतिक्रांत कर डिस्टेंस तेल पेरीमिटर फर्मूला हूँ के
टू पाई आर, तो टू पाई आर मूल्य हूँ के 5 मीटर, तो ये जगह आर रूल्य के हम 5/2π, पाए मूल्य हूँ के कहते 22/7, तो आर मूल्य के मत कहतु यार मूल्य हो 5/2 × 22 × 7 तमें 35/44 आर मूल्य है 35/44। जदि आर मूल्य है आप 35/44 ताले मते कोंतु 2D रा मूल्य केते, 2D रा मूल्य केते हबो ना 2 × 35/44 दैट इज 70/44, 70/44। ए जगह रे मते लागु छ मु कोठे ऑप्शन कोठे बोल देखि छ, कारण ए जगह ठीक रहला पाय रा मूल्य 22/7, 7 ऊपर ले 22 × 44, ओके 70/44 धरन ताको जदि मो सिंपलीफाई करू छे 35/22, तो 35/22 भी कोठे ऑप्शन देने ना 70/40 भी कोठे ऑप्शन देने, मते लागु छे क्वेश्चन ला कोठे मे भी गड़बड़ हेतिबो। किन देखो दो एमती भी अपन कर ये हो अपन कर जो पेरिमीटर जो मेंस्ट्रुएशन रिलेटेड क्वेश्चन डा रहला, तो एमती भी क्वेश्चन अपन एग्जाम रे देखबा को मिली छे, एमती नो कि एटा फर्स्ट टाइम एमती भी गोटे एक्चुअली जो भूल वाला क्वेश्चन जदी पड़ी वाला एग्जाम रे ना, तो से जगह रे पिल्ला रो मुंडो हि चकर काटी जाए कि कौन करियो केमती ये क्वेश्चन काहे के भूल ला, तो से जिंस हो जते देखबा को पड़िबो। तथापि यार आंसर केते होछ 3522 हला, देन देखिए कि आपंकर नेक्स्ट क्वेश्चन आ किछ मुगु भूल करनी ना, ए विल मेक 8000 रिवोल्यूशन, तो 1 रिवोल्यूशन केते बाट कवर कला 40000, 40000 ठीक रहला, तो 1 रिवोल्यूशन आपंकर 5 किलोमीटर कवर अप कला, तो 5 मीटर को मु लिखले एति के 5 मीटर रहला, तो 2 पाई आर मूल्य होछ 5 मीटर, एटा होछ तार परिधिटा, ठीक अछि प्रोसेस ठीक अछि, मे बे ऑप्शन कोड पथि वाला। तापर देखा नेक्स्ट क्वेश्चन, ए शॉपकीपर सेलिंग एन आर्टिकल फॉर ₹46 लॉस 8% इन ऑर्डर टू गेन 6%, व्हाट वुड बी द सेलिंग प्राइस ऑफ दैट आर्टिकल। एटा पूरा बेसिक क्वेश्चन अछि, कोन करछि कि गोटे शॉपकीपरटे गोटे आर्टिकल 46 टका सेल करूछि, 46 टका सेल कलर ता लॉस होछि केते परसेंट 8%, त माने एजर सेलिंग प्राइस मु केते लिखि परि 92%, 92% मूल्य होछि केते 46 टका, ताको लाभ करिवार अछि 6%, तार ता सेलिंग प्राइस हे जे केते अपनकर 106, ताले सेलिंग प्राइस केते हिजो मते कोंतु 53 टका मुए मुए हिसाब, तो 92% रो मूल्य हला 46 टका, 103 रो मूल्य केते, 106 रो मूल्य केते हबो 46/92 × 106, काटि देले 2 2 रे काटि देले 53, तो 53 टका ऑप्शन सी हिजो हर राइट आंसर। द एरिया फॉर टू स्क्वायर आर 16:9, द रेशियो ऑफ देयर पेरिमीटर इज डैश, तो जदि दीटा को स्क्वायर रो एरिया होछ अपन को 16:9 रे अछि, तले मन को साइड रो अनुपात केते हबो ना यार वर्गमूल रहइबो 4:3, मु सब बेले कहि छि पेरिमीटर जो रहिला तो से सब बेले कोन रहइबो ना अपन को साइड रो रेशियो सेतरे समान रहइबो, एवं स्क्वायर जो रहिला से साइड ऑफ स्क्वायर सेतरे तार रेशियो रा समान रहइबो, तले ए जगह जो से मानकर पेरिमीटर रेशियो केते हबो ना एही अपन को 4:3 ही रहइबो, तो देखो तो 4:3 आपन को कोठी देई छी 4:3, ई जगह क्वेश्चन केते क्रिटिकल करी देई छी, देखो आपन को देखियो कि 4:3 ताको आपन माने मल्टीप्लाई करी देखो, तो जदी एहार पेरिमीटर हैला त माने गोटे बाहु जदी हैला 4 आरो पेरिमीटर केते हबो 16, गोटे बाहु जदी हैला 3 आरो पेरिमीटर केते हबो 12, तले 16:12 ऑप्शन डी हबो एहार राइट आंसर। एक्चुअली क्वेश्चन एमती दिएनी, खाली आपन को दे दिथियो कि 4:3 दे दिथियो ऑप्शन रे, ए तो बहुत इजी करबा पई दे दिछ आपन हला, तो सेटा गुटिके मन रखिथिबे। ए सम ऑफ मनी डबल इटसेल्फ इन कंपाउंड इंटरेस्ट इन 15 ईयर, इन हाउ मेनी ईयर इट विल बिकम 8 टाइम्स। ए सम ऑफ मनी डबल इटसेल्फ एट कंपाउंड इंटरेस्ट, गोटे सम ऑफ मनी कौन हो जाऊँ डबल हो जाऊँगी कते वर्ष रे 15 वर्ष रे कंपाउंड इंटरेस्ट रे, इन हाउ मेनी ईयर इट विल बिकम 8 टाइम, तो केते वर्ष रे यह 8 टाइम्स हम कौन कहला केते वर्ष रे यह 8 टाइम्स हम बाहर करवा। देखो फर्स्ट ए जगह दे 8 टाइम्स, एक्स रु 2x हवा को केते समय लगेगा 15 वर्ष लगे, पुणी 2x रु 4x हवा पई लगे आउ एक्स्ट्रा 15x, 4x रु 2 गुणा हवा पई 8x हवा पई केते लगे आउ 15 वर्ष, तले टोटल केते वर्ष लगे 15 15 30 15
पैंचाश वर्ष ऑप्शन बी हो राइट आंसर। एमती मुझे पूरा प्रोसेस बतई यार फॉर्मूला अच्छे एट टाइम्स को मुझे लिखी पारि टू टू दि पावर थ्री तो यही थ्री टाइम्स हमारे अच्छी इयर मध्य तो पंदर तीर पैंचाश डायरेक्ट बाहर आपको जमी सुविधा सेमती करूँ आंसर बाहर अच्छे। मेन वुमेन एंड चिल्ड्रेन आर एम्प्लॉयड टू डू ए वर्क इन प्रोफेशन ऑफ थ्री इज टू वन इज टू टू एंड देयर वेजेस आर इन द रेशियो फाइव अनुपात फोर अनुपात टू व्हेन 15 मेन आर एम्प्लॉयड टोटल डेली वेजेस ऑल अमाउंट टू 34,500 फाइंड द डेली वेजेस ऑफ ए मैन। ओके ठीक अच्छे ये जगह कहला कि गोटे कार्य होते कौन हूचे कि मेन वुमेन एंड चिल्ड्रेन कर गोटे निर्दिष्ट रेशियो रे एम्प्लॉयड होते दैट इज थ्री इज टू वन इज टू टू आउ से जो रहा कि भड़ा जो रहा दरमा जो मजूरी रहा से यथाक्रमे पाँच अनुपात चार अनुपात दुई ए जगार पंदर जन मेन कम कर टोटाल वेजेस अफ अल आमाउंट ये समस्त आमाउंट हूँ के गला 34,500 गोटे मेन रजूरी के कहला देख ए जगार आप मेन अच्छा पंदर जन टोटाल के इनभेस्ट होती मत देखा पड़ो टोटाल एम्प्लॉयड पर्सन को देखा मेल हेले पंदर एटा हो जाए आपंकर वोमेन होते पाँच जन मत रेशियो को इक्वालांस करार अच्छे ये हो दस एम मान दरमा के पाँच अनुपात चार अनुपात दुई तो ये जो ये पाइब पाँच टाँह ये पाइब चार टाँह ये पाइब दुई टाँह तो टोटाल के पाइले पंदर पंचा पचस्तरी पाँच कोड़े दस दुगुणे कोड़े टोटाल के मतलब कहतु शहे पंदर टाँह पाँच पचस्तरी या मिसेले के शहे पंदर टाँह पाँच तो शहे पंदर टाँह मैंने शहे पंदर यूनिट बास्तव में ये शहे पंदर यूनिट मूल्य हूँ आपंकर के 34,500 ये शहे पंदर यूनिट मूल्य हूँ के 34,500 एक यूनिट मूल्य के 34,500 / 115 शहे पंदर तीरी हेले तीन शह तो एक यूनिट मूल्य के आपंकर ना तीन शह एक यूनिट मूल्य के फाइन ए मैन सिंगल मैन पचारे जदि एक यूनिट मूल्य है 300 टाँह 75 यूनिट मूल्य के जदि एक यूनिट मूल्य 300 टाँह है तो 75 यूनिट मूल्य के 75 × 300 यहाँ है 75 यूनिट मूल्य 15 जन ये एक्चुअली हूँ के पैसा ना 15 जन पैसा हूँ 75 × 300 तेल जन पैसा के ना 75 × 300 / 15 पंदर पंचा 75 पंदर 5 × 300 / 1500 टाँह गोटे मेन रते टा लेखा मजूरी ना 1500 टाँह लेखा मजूरी बुझीपाल कथा तापर देखा नेक्स्ट क्वेश्चन ए मैन कैन रो आट 10 km/h इन स्टिल वाटर इफ द वेलोसिटी ऑफ द करंट इज 5 km/h एंड इट टेक्स 4 hours to row a place and come back how far is the place first dekho to gote man kon kare ki 10 km speed jai pare gote still water au jodi current ra velocity mane dheu ra velocity jodi rahuchi apan kara strot ra velocity jodi rahuchi apan kara 5 km tale jiba asia kariya pai tako 4 ghanta samay lage ei jagar pachale apan total distance kete how far is the प्लेस तो ये गोटे पॉइंट अच्छे ये गोटे पॉइंट अच्छे इटे गला बेलू आप देखते डिस्टेंस मत मुझे एक्स डिस्टेंस के एक्स नी जो गला बेलू मन कर स्रोतर अनुकूल गला गोटे हूँ आपस्ट्रीम आउ गए हूँ डाउन स्ट्रीम तो अफ्ट्रीम एंड डाउन स्ट्रीम दुटा को मिसले तो मतलब टाइम बाहर करा पड़ो यहाँ हूँ डिस्टेंस अफ्ट्रीम हूँ तरह अफ्ट्रीम गला बेलू आप 10 - 5 डाउन स्ट्रीम आसला बेलू 10 + 5 यहाँ हूँ तरह अफ्ट्रीम स्पीड यहाँ हूँ डाउन स्ट्रीम डाउन डाउन स्ट्रीम स्पीड तो ए जगार हूँ एक्स बाय 5 km/h हम प्लस आउ गोटे हम एक्स बाय 15 km/h हम यहाँ हूँ गोटे टाइम ये हूँ आउ गए टाइम मुझे टाइम आप बाहर करेट डिस्टान्स हूँ एक्स ये दुटा पॉइंट भी डिस्टान्स है मोर एक्स मत जी मुझे मन कर अफ्ट्रीम गली तो डाउन स्ट्रीम फेरबी मतलब जीवाई के समय लगे अफ्ट्रीम जो मो डाटा जाऊँगी जीवाई मतलब के समय लगे मानने अफ्ट्रीम मोर स्पीडा के
दस माइनस पाँच दैट इज 5 किलोमीटर पर आवर तले मत टाइम के लगे एक्स बै फाइव अफ स्ट्रीम जब मुझे गली डाउन स्ट्रीम फेर भी तो ये जगह डाउन स्ट्रीम स्पीड के मतलब कहतु दस प्लस पाँच दैट इज 15 हो गल ते ए जगह मोर टाइम के नब ना एक्स बै 15 तले मोर टोटल टाइम देते दीटा को मिसाई दे मोर टोटल टाइम हूँ के 4 घंटा ये मोर टोटल टाइम के बाहर गला 4 घंटा बस आपको मत इक्वेशन मत सॉल्यूशन करार अच्छे आंसर मो सामने ताको लॉस हो नहीं गले पड़े हो आप 4x मूल्य हो जाए आप 60 एक्स रूल्य आपत 15 तेल टोटाल डिस्टान्स हूँ के 15 किलोमीटर टोटाल डिस्टान्स के 15 किलोमीटर है तापर देखा नेक्स्ट क्वेश्चन तो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन दे देखो ए सिस्टम इज नॉर्मली फिल्ड इन 6 आवर बट टेक्स 2 आवर लंगर टू फिल बिकॉज ऑफ ए लीक इन इट्स बॉटम इफ द सिस्टम इज फुल द लीक विल बी एम्प्टी इन डैश देखो कौन दे गोटे सिस्टम रही नॉर्मली गोटे टैंक को फुल कर 6 घंटा निए इट टेक्स 2 आवर लंगर टू फिल बिकॉज ऑफ ए लीक एट द बॉटम इफ द सिस्टम इज फुल जदि सिस्टम टी फुल रही ओके ये देखा बर्तमान गोटे हूँ ए पाइप गोटे पाइप कम कर 6 घंटा जो ए आ विधि जन मिसी जाते कम सर के समय लगुच 8 घंटा लगुच 2 घंटा अधिका तो ये जगह मतलब देखिए टोटाल वर्कलोड के लस नहीं दैट इज 24 ए रफिसीय जगह के 4 ए आ रफिसीय के 3 तो ये जगह बी रफिसीय के कहतु बी रफिसीय के माइनस टोटल वार्डन हम के मत कहु 24 एवं बी रार्डन हूँ के माइनस टैंकी को खाली करुच माइनस वन मैंने कौन तार पॉजिटिव इंपैक्ट किसी ना से नेगेटिव टैंकी को खाली करुच ताल 24 कम करने के समय लगे 24 घंटा लगे ऑप्शन सी हो राइट आंसर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन द एवरेज एज ऑफ अ 10 स्टूडेंट इज 20 इयर्स इफ द टीचर एज इज इंक्लूडेड द एवरेज इज इंक्रीज बाय 2 इयर्स व्हाट इज द टीचर्स एज बर्तमान देखते कि 10 जन हाराहारी बयस हूँ 20 जो टीचर जन आड हो गला तो 11 जन हाराहारी बयस के बर्तमान कहते 22 वर्ष तेल एक जगह पचारा कि टीचर एज के टीचर एज के हम तो ये जो रही कि आप 10 जन केज बढ़ीगला जन का जब 2 वर्ष लेखा बढ़ला 10 जन एज के वर्ष बढ़ीगला मतलब कहतु ना 10 जन एज आप 20 वर्ष बढ़ीगला एवं ये जो टीचर जो आसिले भी एज बर्तमान के दौड़े हाराहारी 22 दौड़े तेल टोटाल डिफरेन्स आपते आसला इनिशियल ये 20 जन तो बयस बढ़ला 2 वर्ष लेखा टीचर गोटे वर्ष 22 वर्ष बढ़ला मैंने आपको मिसाई दे मोर टोटाल एज है के 42 ये जो 42 नंबर आड है ना ये 42 एज पाई ही कौन है कि 11 जन हाराहारी बयस 22 है ये गोटे हूँ बलदेव मेथड आपण को जब पूरा नॉर्मल मेथड जी 10 जन हाराहारी बयस हूँ 20 मोट बयस 200 11 जन हाराहारी बयस हूँ 22 मोट बयस के आपण 11 × 22 के 242 तेल इनिशियल बयस था 200 वर्तमान बयस है 242 तेल ये 242 केमी कारण टीचर आड है तेल टीचर बयस के 42 ऑप्शन बी हो रईट आंसर इफ द 8 डिजिट नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एक्स एंड 0 इज डिविजिबल बाय 9 देन द मिनिमम पॉसिबल वैल्यू ऑफ एक्स इज डैश तो एक्स रो मिनिमम पॉसिबल वैल्यू केते हबो ए जगह देखों दाग आमे 9 द्वारा गोटे नंबर डिविजिबल जानिबा केमते कारण से तार टोटल सम को मिसेबा यदि टोटल सम टे आपनकर 9 द्वारा डिविजिबल हला तार होल नंबर आपनकर कोन हबो 9 द्वारा डिविजिबल हबो द मिनिमम पॉसिबल वैल्यू ऑफ एक्स इक्वल टू डैश तो एटा हला आपनकर 1 2 3 3 6 6 4 10 10 5 15 15 6 21 15 6 के आप एक्स मुझे लिखिले ये संख्याटी आप टोटाल 9 द्वारा बोझ डिविजिल हम जब एक्स लिखिले 27 एक्स मुझे जगह 6 लिखिले मोर 27 है आउ कि लिखिले कि डिविजिल हम कि हम ना तो ऑप्शन सी हो रईट आंसर मिनिमम पॉसिबल वैल्यू ऑफ एक्स देखिए आउ गोटे केमती कि साधारण 2 द्वारा कि 4 द्वारा डिविजुअल रूल दे 4 द्वारा डिविजुअल रूल दे तो एक्स रोटी मूल्य
ए संख्या चार द्वारा डिविजिबल हम एमती क्वेश्चन आसी एग्जाम है द मार्क प्राइस ऑफ़ ए शार्ट इज 3600 हुई इज 20% अबव द कॉस्ट प्राइस इफ द शार्ट इज सोल्ड एट डिस्काउंट ऑफ 10% ऑन मार्क प्राइस व्हाट इज द प्रॉफिट परसेंटेज व्हाट इज द प्रॉफिट परसेंटेज तो ए जगह दे कि मार्क प्राइस ऑफ शार्ट इज 20% अबव देन द कॉस्ट प्राइस तो ये जगह मो कॉस्ट प्राइस के मत कहते जदि आप मार्क प्राइस हो जहाँ मुझे लिखुचे कॉस्ट प्राइस 20% अबव तो मार्क प्राइस हो गला 120% 120% मूल्य हो जाए आप 3600 ताले 100% मूल्य के 3000 आउ ए डिस्काउंट दिया 10% कहा उपरे ना मार्क प्राइस उपरे तो 3600 10% डिस्काउंट मानते 360 टका डिस्काउंट देली ताले सेल करी के 3240 टका मु सेल करी ताले ए जगह रे मोर केते टका लाभ होउची सेटा मते मो 3000 टंगा रे किनिले 3240 टंगा रे बिकिले लाभ होला मोर 240 टंगा सत्तगडा लाभ केते हो दीटा सुन कटी गला गोटे सुन कटी गला 3008 ताले केते सत्तगडा लाभ होला 800 लाभ होला ऑप्शन बी हे जो है रो राइट आंसर तब देख नेक्स्ट क्वेश्चन एलसीएम ऑफ अ 3 नंबर इज 720 एंड देयर एचसीएफ इज 3 इफ द फर्स्ट नंबर एंड द सेकेंड नंबर इज 15 एंड 36 रेस्पेक्टिवली देन व्हाट इज द थर्ड नंबर मु कहू मन कर मोर थर्ड नंबर रो प्रपोर्शन अच्छी एक्स ताले थर्ड नंबर टी के तार एचसीएफ 3 मल्टीप्लाई हम ताले एचसीएफ मोर के 3x 3x गोटे हूँ 15 आ गोटे 36 ये तीन जन लॉस आगे हूँ मत के कहतु ना 720 तीन जन लॉस आगे हूँ के 720 तो यही तीन जन भर मत बाहर करार अच्छे लस नबार अच्छे तो आज तीन गलापर तीन इंटू पाँच तीन गलापर बार रन गलापर केवल एक्स रार मूल्य यहाँ हूँ लस आगे मुझे लस आगे बाहर कली आर लस आगर मूल्य हूँ के 720 मैंने कौन कहे सबुत तीन कमन ने कारण एच सी एफ जीत बजे तीन ना तो सबुत तीन कमन फैक्टर अच्छे तो कमन फैक्टर गलापर इटे रहा पाँच इटे रहा बार इटे रहा वन एक्स रहा तो तीन पंजा पंदर पंदर बार 180 180 एक्स मूल्य हूँ 720 तो एक्स मूल्य के 4 एक्स मूल्य के 4 देन व्हाट इज द थर्ड नंबर ताल आप थर्ड नंबर टे के देखो जदि एक्स मूल्य है 4 तो 3x मूल्य के जगह 12 तो आप ऑप्शन कौन देनी 12 ही दे तो आंसर के जगह कौन कर 12 गुणित जिते अच्छे नहीं जी बार गुणित गोटे आप 24 गोटे हाँ आप 36 गोटे हाँ आप 48 तो देखिए आ भितर कौन ऑप्शन टी देखिए तो ऑप्शन नंबर सी अच्छे ऑप्शन नंबर सी है मोर राइट आंसर तो ये आप ओवरअल 20 क्वेश्चन आई होप आप 20 क्वेश्चन पसंद आसोदी भिडियो भल लगे भिडियो लाइक करेंगे सामने सेयार करेंगे आदि फर्स्ट टाइम आप आईसीएसटी को भिजिट करते डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और आपड़ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम चैनल ना रोच आईसीएस टिप्स है धन्यवाद